अच्छा, ये टेबल कटर है जी। ये देख लें, मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई भी माप देता हूँ। ये स्केल लिया मैंने, ये लें 25 इंच इस तरह है। और अगर आप असल में अकेले वीडियो बनाए ना तो फिर ज़रा मसला होता है। ये देखें जी, 28 इंच जो है इस तरह है। तो ये इसकी प्लेट है, ये इस तरह खुल जाता है। आप यहाँ से जो है ब्लेड जो है चेंज कर सकते हैं खोल कर। और ये ब्लेड भी आपको दिखाता हूँ। ये जो है ना जी 10 इंच का लगा हुआ है। ये देखिए, ये 10 इंच का ब्लेड इसे लगता है। और ये किक बैग लगा हुआ है। ये चीज़ें वो जो काट रहे हो ना तो वो बैग आने से बचाता है। तो ये प्लेट जो है वो इस तरह लग भी जाती है। ये देखें, ये इस तरह लग जाती है, यहाँ से उतर जाती है। तो ये लगा देता हूँ। ये उन्होंने स्केल भी बनाया हुआ है। और नीचे से देखें जी, ये ब्लेड जो है वो ऊपर नीचे होता है। मैं ऊपर, ये नीचे जा रहा है, अभी ऊपर लेकर आता हूँ। ये डिग्री भी होता है। ये देखिए, ये डिग्री होता है। असल में ज़रा जाम है, मैं आपको बता दूं क्योंकि वो बताना ज़रूरी है। होता तो वैसे यहाँ से ही है। ये देखिए हो रहा है। ये इस तरह वापस तो आ जाता है। ये देखिए, ये डिग्री है। वैसे कभी कभार आपने अगर डिग्री करना हो तो इसे यहाँ से ज़रा हाथ की मदद से खींच लें। ये तो ये इस तरह डिग्री हो जाएगा। तो जहाँ से आपने डिग्री सेट कर ली है, ये लॉक लगा हुआ है जी। ये इस तरह जो है वो लॉक लगा दें। सॉरी, ये देखें जी, ये लॉक लगा दें। उससे ये होगा कि आपका कटर वहाँ से हिलेगा नहीं। ये जैसे अब मर्ज़ी करें वो हिलेगा नहीं। तो अच्छा, मेजरमेंट तो आपने देख ली थी, लेकिन इसका ये जो है ना साइड वाला हिस्सा, ये खुलता भी है इस तरह। और ये जो है वो ठल का काम करेगा। किस तरह करेगा मैं आपको दिखाता हूँ। ये अच्छा, अगर इसे खोल लें तो ये जी, अभी मैं ये लगाया और ये देखें 29 नहीं सॉरी, हाँ 39 इंच का जो है ना टेबल सा आपका हो जाता है इस तरह खुलकर। ये देखें खुल के ये बड़ा हो गया। मतलब अगर आप काटना चाहें ना 2 फुट का कोई पीस तो इस पर आसानी से काट सकते हैं। तो ये ठल कैसे बनानी है मैं आपको बताता हूँ ज़रा। अभी इसका ज़रा रिव्यू चेक कर लें। हाइट इसकी है 14 इंच। ये देखें 14 इंच ज़मीन से हाइट है। और जब मेरे पास ये आया था तो ये देखें, ये ठल जहाँ भी आप यहाँ की मैंने, ये लॉक लगा हुआ है इसे। ये देखें जी, इस तरह लॉक हो गया। लॉक भी बिल्कुल इसका ठीक है। अब ये हिलेगी नहीं यहाँ से।
तो लॉक इस तरह खुल गया। जब ये मेरे पास असल में आया था तो ये टूटी हुई हालत में था। तो ये एंगल का जो है ना, मैंने नीचे स्टैंड बनाया हुआ है, यहाँ आप लेग लगाकर चारों तरफ और इसका मुकम्मल टेबल बना सकते हैं। असल में लेग तो मैंने भी लगा देनी थी, लेकिन वो जब बस वगैरह में कहीं भेजना होता है तो वो बड़ा मुश्किल हो जाता है, वो बड़ा जो हो जाता है। तो 4 आप लेग लगाएं, आपका मुकम्मल जो है टेबल बन जाएगा। ये देखें, ये वैसे डस्ट पड़ी हुई है और ऐसा कुछ नहीं। अगर मैं इसे पानी और तेल वगैरह लगाकर साफ़ करूं तो ये चमक जाएगा, लेकिन हमारे इधर जो है ना वो डस्ट में पड़ा, मतलब वैसे डस्ट वगैरह पड़ जाती है, हमारा भी काम है। तो ये देख लें, ये इसका सिस्टम है ऊपर नीचे जाने वाला। ये गरारियाँ भी बिल्कुल ओके है, ज़रा भी नहीं टूटी हुई। नहीं तो कई जो होते हैं उनकी टूटी हुई होती है। तो ये देख लें जी, ये कोई ऐसा मसला नहीं है। इस पर मैं आपको खड़े होकर भी दिखा सकता हूँ। ये लें जी, ये जितना मर्ज़ी वज़न डाल लें इस पर, कोई ऐसा मसला नहीं है। वो स्टैंड बड़ा ही पक्का लगाया हुआ है। ये देखें, ये आपको जो है वो फेंस लगा कर दिखाता हूँ कि ये जो साइड वाला स्टैंड है, इससे आप किस तरह काम ले सकते हैं। ये वाला, ये MDF शीट का पीस किया, बराबर किया। ये सी क्लास है, आप छोटे ले लें, या यहाँ होल करके, 2 होल करके तो आप नट बोल्ट वगैरह भी लगा सकते हैं। ये मैं आपको करके दिखाता हूँ जी। ये ले लीजिए, ये इसे पकड़ लेते हैं। यहाँ से 0 0 कर लिया। ये मैं ज़रा वक्ती तौर पर दिखा रहा हूँ। आप जो है अगर आपने करना हो तो ज़रा पक्का काम कर लीजिएगा। ये देखिए, अगर बड़ा पीस काटना हो तो ये जो चीज़ है आप छोटी लगा लें, वो और बड़ा हो जाएगा। मैं आपको काट कर दिखाता हूँ। ये यहाँ से ये लॉक कर दें। अब ये लॉक हो गया।
तो ये लें जी, मैंने आपको काट कर भी दिखा दिया है। इससे आप इस तरह ठल का काम जो है ले सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से जो भी है बड़ा छोटा साइज़ आप कर सकते हैं और ये बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो होगा। ये देखें, यहाँ से अगर मैं तोड़कर ये आगे करूँ तो ये बिल्कुल जो है ज़ीरो ज़ीरो है। ये नहीं कि इधर से बाहर है अंदर है, ये बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो है।